तोरपा प्रखंड क्षेत्र के सुंदारी पंचायत अंतर्गत नाटोली गांव निवासी किसान धर्मू पूर्ति का कच्चा मकान का एक हिस्सा भारी बारिश के बाद शुक्रवार को गिरकर क्षतिग्रस्त हो गया। धर्मू के द्वारा बताया गया कि मकान के गिरने के बाद परिवार के 8 सदस्यों की परेशानी बढ़ गई है। गिरे हुए मकान में सभी सदस्य जीवन यापन करने को मजबूर हैं। मामले की जानकारी पर तोरपा प्रखंड के उप प्रमुख संतोष कर ने पीड़ित परिवार से मिलकर सरकारी मदद पहुंचाने की बात कही है।